दोस्तों मैंने ये अपने हाथों से बनाया है पॉट, सीमेंट का है। इसमें मैं अब लगाने जा रही हूँ ये जेट प्लांट का पौधा। ये बहुत पुराना है, 3-4 साल पुराना हो गया। इसकी जड़ भी देखो कितनी मोटी हो गई है। तो इसको मैं इसमें लगा दूँगी, खाद बीज लगाकर, खाद अच्छी तरह से लगाकर जब दिखाऊंगी। दोस्तों अपने हाथों से जब पॉट बनाते हैं तो बहुत ही खुशी मिलती है। ये देखो मैं इसमें जेट प्लांट का पौधा लगाने जा रही हूँ। ये मैंने ये छेद पर ये लगा दिया है। इसमें मैं मिलाने जा रही हूँ मिट्टी। इसमें है वर्मी कंपोस्ट और इसमें है किचन कंपोस्ट, मिट्टी है, दोनों मिक्स है इसमें। और इसमें नीम खली, ये फंगस नहीं लगेगी और अपने पौधे की जड़ को भी सही रखती है। तो मिक्स कर लूँगी। इसमें मैं मोटा मोटा ये डाल दूँगी। ये बजरी सी जो है, जो कि पानी नहीं रुकेगा जड़ के पास। दोस्तों ये मेरे को तोड़ना पड़ा है इसका पॉट। देखो जड़ कैसी हो गई है, सारा जाम हो गया। इसको मैं काट दूंगी, जड़ इसकी काट दूंगी। इसकी मैंने जड़ काट दी है। मुझे बड़ी आसानी से लग जाता है ये पौधा। इस मिट्टी को डाल दूंगी इस पॉट में। इसको मैं थोड़ा थोड़ा छांट भी दूंगी, पेड़ जैसा बना दूंगी इसको। दोस्तों ये मैंने इसमें प्लांट लगा दिया है। देखो कितना सुंदर पेड़ के जैसा हो गया। ये बोनसाई बन जाएगा। इसमें मैंने बजरी भी डाल दी है ना, तो वो इसकी जड़ वड़ खराब भी नहीं होगी और ये ऐसे ही रहेगा। ये देखो बोनसाई सा बन जाएगा ये, और मजबूत बहुत। ये पौधा भी मजबूत है, इसका पॉट भी बहुत मजबूत है। ये बनके ये मैंने लगा दिया, अब तैयार हो गया।